पिछले कुछ दिनों से हमारे गले के अंदर दर्द, खांसी और गले के अंदर जलन जैसी समस्या बहुत ज्यादा आ रही हैं। तो पहले तो ऐसा लगा कि शायद ये मौसम बदल रहा है, इस वजह से ऐसा हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। जब डॉक्टर की रिसर्च इस पे हुई तो देखा गया कि जो अंगूर के ऊपर पेस्टिसाइड्स अंगूर की खेती के दौरान छिड़के जाते हैं, उसकी वजह से गले के अंदर दर्द, गले के अंदर जलन जैसी समस्याएं बहुत ज्यादा आ रही हैं। तो जब भी आप अंगूर लेके आए, उसे थोड़े टाइम के लिए नमक के पानी में जरूर भिगो के रखें और अच्छे से धोकर खाएं। इस जानकारी को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर शेयर करें ताकि ऐसी प्रॉब्लम से वो लोग बच सकें।